तो हेलो गाइस, ये रही अपनी ड्यूक 390 और आज हम इसको लेके चल रहे हैं लखनऊ, क्योंकि इसमें आ गई हैं 2-3 प्रॉब्लम, तो वो वहाँ ठीक करानी है। तो पहली दिक्कत इसकी आ गई है कि इसका सॉकर लीक कर गया पीछे वाला। देखते हैं क्या होता है, अगर ठीक हो जाता है तो ठीक है, अगर वरना चेंज होगा तो चेंज करा देंगे। और दूसरी प्रॉब्लम आ गई इसमें पीछे वाले टायर की। इसमें एक पंचर है, वो बार बार निकल जाती है बत्ती। ये रहा ये वाला पंचर, ये शायद यही वाला है। तो देखते हैं, अगर ये लखनऊ जाते जाते अगर नहीं निकला तो इसको नहीं चेंज करेंगे, तो आगे वाला चेंज करा देंगे। आगे वाला बिल्कुल ख़त्म हो गया टायर, तो इसको चेंज कराना है, और ज़रूरत पड़ी तो पीछे वाला भी चेंज करा देंगे। और इसमें जो भी छोटी मोटी प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक करा देंगे। तो चलते हैं लखनऊ। तो हाईवे पर आ गए हैं, अब चलते हैं लखनऊ मैनपुरी से और देखते हैं कि ये बीच में धोखा देती है कि नहीं देती है। अभी कुछ आइडिया नहीं है, हवा वगैरह मैंने सब करा लिया है। अब चलते हैं लखनऊ और वहीं जाके इसको चेंज कराएंगे। बाकी बस ये पहुँचा देंगे और अच्छा होगा, ज़्यादा दिक्कत ना हो। चलते हैं कि और उसके बाद ही शिमला वगैरह क्रॉस कराए हैं और कन्नौज पहुंचने वाले हैं। तो अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी यही है कि दिक्कत वगैरह कुछ ना आए और आराम से चलाना है। अभी सस्पेंशन की वजह से बड़ा दिक्कत हो रहा है चलाने में, बहुत ज़्यादा चल रही है। और ये चेंज करा दूँगा मैं, बाकी रेट कुछ वजह सस्पेंशन की सही कराते हैं। बढ़िया से बढ़िया से लोग तो हम लोग कन्नौज पहुँच गए हैं और अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं आई है। बस ऐसे ही लखनऊ घर पहुँच गए, उसके बाद में दिखा देते उसके बाद चलेंगे फिर रायबरेली। विजिट वगैरह टूट गई, ये भी पुराने ये वाला पंचर था, ये बंद करना वाला। बाकी ठीक है, अब ज़्यादा नहीं बचा, थोड़ा ही और बचा, करैया करके चलते हैं और कराते हैं चेंज। निकल गया आए क्या